हम बार बार कहते हैं कि टेरर एंड टॉक्स कांट गो टुगेदर, आतंकवाद और बातचीत एक साथ नहीं चल सकते। तो दोनों प्रधानमंत्रियों के बीच में एक सहमति बनी कि फिर क्यों ना हम पहले आतंक और हिंसा के संबंध में ही बात कर लें। एक बातचीत आतंक पर कर लेते हैं और एक बातचीत सीमा प्रशांति के लिए कर लेते हैं। उफा से लेकर अब तक 91 बार 91 टाइम्स सीज फायर वायोलेशन हुआ है। हर बार जब संघर्ष विराम का उल्लंघन होता था, हमें देश की तरफ से दबाव आता था, ये एनएसए लेवल टॉक्स खत्म कर दो। पर हमने कहा कि ये आतंकवादी घटना, इसका तकाजा है कि आतंकवाद पर बात होनी चाहिए, इसलिए हम टॉक्स कैंसिल नहीं करेंगे। ये जो मीटिंग एनएसए के स्तर पर होनी है, ये आतंकवाद पर ही होगी, इसमें कोई दूसरा विषय नहीं जुड़ सकता। तो वो जितने विषय आज पाकिस्तान कह रहा है, ऑल आउटस्टैंडिंग इश्यूज इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर, उन सब पर बात होगी, लेकिन कब होगी? जब पहले आतंकवाद और हिंसा समाप्त होगी। अब इस बातचीत को ही खत्म कर दो, इस बातचीत में ही मत आओ, उसके दायरे को बड़ा कर दो, फिर हुर्रियत को स्टेक होल्डर मानो। मित्रों, को शिमला समझौते की स्पिरिट भी है, दोनों देश हस्ताक्षरी हैं उस पर, जिसमें हमने ये कहा है कि जब भी भारत और पाकिस्तान के बीच में वार्ता होगी तो केवल भारत और पाकिस्तान दो देशों के बीच में होगी, ना कोई तीसरी पार्टी, ना कोई तीसरा व्यक्ति उसमें मध्यस्थता करेगा, ना भागीदार होगा।